हे व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आ गया हूँ आप लिए एक और न्यू वीडियो लेकर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग आईफोन यूज़र हैं और आपके आईफोन में कोई प्रॉब्लम आ गई है, जैसे कि आपका आईफोन ब्लैक स्क्रीन शो कर रहा है, या फिर आपका आईफोन एप्पल लोगो पे स्टक हो गया है, या फिर आईट्यून्स एरर शो कर रहा है, और इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो आप लोग उसको घर बैठे ही किस तरह ठीक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपके साथ जिस सॉफ्टवेयर को शेयर करने वाला हूँ वो 150 प्लस प्रॉब्लम को एक ही क्लिक की मदद से सॉल्व कर देगा। उसके अलावा अगर कोई प्रॉब्लम नहीं भी सॉल्व हो रही तो आप उसका एडवांस वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जिस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है Tenorshare ReIBoot। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। तो जैसे ही आप लोग इस पे फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि Tenorshare ReIBoot iOS 17 को भी सपोर्ट करता है। उसके अलावा अगर हम लोग देखें ReIBoot नंबर 1 फ्री iOS सिस्टम रिपेयर एंड रिकवरी सॉफ्टवेयर, यहाँ पे आप इसके इंस्ट्रक्शंस में देख सकते हैं कि आप लोग 150 प्लस iOS प्रॉब्लम्स को एक ही क्लिक की मदद से सॉल्व कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो नीचे हमें यहाँ पे इसके कुछ और प्रॉपर्टीज लिखी हुई नज़र आ जाती हैं, जैसे कि ये रीसेट iOS iPad मैक डिवाइसेस विदाउट पासकोड। उसके अलावा इस पर यहाँ पे गेट 20% ऑफ भी आप लोग हासिल कर सकते हैं। इसकी सेल भी लाइव है। ये विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। यहाँ से फ्री डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग इसको डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद इसको इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप लोग इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसका इंटरफेस कितना ही ज़्यादा यूनिक है। यहाँ पे आप लोगों को इसके कुछ ऑप्शंस नज़र आ जाएंगे, जिसमें आप लोगों को रिकवरी मोड का ऑप्शन नज़र आ रहा है। इस पर एक क्लिक की मदद से ही आप लोग अपने आईफोन को रिकवरी मोड में एंटर भी कर सकते हैं और उसको एग्जिट भी कर सकते हैं। अगर हम लोग साथ वाले ऑप्शन की बात करें, यहाँ पर iOS अपग्रेड एंड डाउनग्रेड आपको मिल जाता है। नीचे हम 1 क्लिक रीसेट भी कर सकते हैं। मोर फीचर्स भी इस पर मौजूद हैं, आप लोग इस पर क्लिक करके भी इनको ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें फिक्स करने के लिए स्टार्ट रिपेयर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप लोगों को यहाँ पे अपनी डिवाइस कनेक्ट करनी है। मैंने अभी अपनी डिवाइस कनेक्ट नहीं की, तो ये आपको बता रहा है कि अगर आपका आईफोन 8 है तो आप लोगों को ये इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है। अगर आईफोन 7 या 7 प्लस है तो आप लोगों को ये इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है। अदर डिवाइसेस में आप लोग और डिवाइसेस के मॉडल भी यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो हम लोग अपनी डिवाइस को कनेक्ट करते हैं। तो कनेक्ट करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को फिर मेरे पैकेज डाउनलोड करने का बोलेगा। मैंने यहाँ पे अपना मोबाइल कनेक्ट किया हुआ है, आप देख सकते हैं मेरा आईफोन 12 प्रो मैक्स। यहाँ पे इसका फर्मवेयर डाउनलोड करने को ये बोल रहा है। तो यहाँ पे सेफ पाथ का ऑप्शन मौजूद है। आप लोग यहाँ से इसके सेफ पाथ भी चूज़ कर सकते हैं कि ये फिर मेरे आपके लैपटॉप में किस जगह पे डाउनलोड हो। नीचे डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके सिंपली इसको डाउनलोड कर लें। तो ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ टाइम ले रहा है, यहाँ पे कुछ टाइम लग सकता है क्योंकि ये फिर मेरे पैकेज बहुत ही लार्ज फाइल होती है। आप देख सकते हैं कि 7.28 GB की ये फाइल है। ये डाउनलोड होने में कुछ टाइम ले सकती है। ये डिपेंड करता है कि आपकी इंटरनेट की स्पीड क्या है। यहाँ पे आप लोगों को कुछ टाइम वेट करना होगा और इसको 100% तक कंप्लीट होने दें। तो आप देख सकते हैं कि कंप्लीट होने के बाद हमारा फिरमेर पैकेज रेडी हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमें दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, स्टैंडर्ड रिपेयर और डीप रिपेयर। स्टैंडर्ड रिपेयर पे क्लिक करके आप लोग इसके बहुत से फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं और अपने आईफोन की तमाम इश्यूज़ को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर कुछ इशू इससे सॉल्व नहीं होता तो आप लोग डीप रिपेयर को भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन याद रहे कि स्टैंडर्ड रिपेयर को यूज़ करते हुए आपके आईफोन का डाटा लॉस नहीं होगा। लेकिन अगर आप लोगों ने डीप रिपेयर को यूज़ किया तो आप लोगों के आईफोन का सारा डाटा यहाँ से लॉस हो जाएगा। तो हम लोग स्टैंडर्ड रिपेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं क्योंकि वो ही हमारे तमाम इश्यूज को सॉल्व कर देगा। तो आप देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड रिपेयर की प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा टाइम ले सकती है, इसको यहाँ पे कंप्लीट होने दें। उसके बाद ये आप लोगों की रिपेयरिंग की प्रोसेसिंग स्टार्ट कर देगा।
तो आप देख सकते हैं कि हमारी प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुकी है और स्टैंडर्ड रिपेयर कंप्लीट, और इसने हमारे तमाम इश्यूज़ को सॉल्व कर दिया है। तो बहुत ही आसानी से आप लोग इसको सेट कर सकते हैं। एक क्लिक की मदद से आप लोग अपने आईफोन के इशू को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, और इस तरह की वीडियोज़ को हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। तो कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।